Oswald. The Sniffles. ये लो खाओ बीनी. कुरकुरा चुरमुरा सीरियल. हाँ, ये कैसी आवाज थी बीनी? ये तो हेनरी के चीखने की आवाज है ना? ये वाली तो बड़ी जबरदस्त चीख थी. आओ चले विनी, हेनरी को देख कर आते हैं. आ जाओ. ये क्या हेनरी? तुम तो बीमार हो. हाँ? बारिश में मैंने अपनी छतरी नहीं ली थी और पूरा भीग गया. अब मुझे हो गया है जोरदार आर्कटिक स्निफल्स. आर्कटिक स्निफल्स? अरे नहीं. कोई खास बात नहीं. फिर ठीक है. पर अच्छा नहीं लग रहा. अरे नहीं. जीते रहो. तुम्हें जरूरत है अच्छी नींद की. चलो तुम्हें सुला दूं. मुझे सोने का बिल्कुल मन नहीं है ऑसवर्ल्ड. पर तुम्हें इसकी जरूरत है. शुक्रिया दोस्त. क्या तुम्हारे लिए कुछ ले आऊं? जरूरत नहीं. सिर्फ एक अखबार ले आना. अभी लाया हेनरी. और गरम कोको अच्छा रहेगा. 2 मार्शमेलोज, ना कम ना ज्यादा. जरूर लाऊंगा. आओ चले विनी. हो देखो, बारिश होने वाली है. चलो जल्दी से कहीं छिप जाए. बाल बाल बचे. हाय बिंगो, जरा आज का बिग सिटी अखबार देना प्लीज. थैंक यू. जल्दी से बिग डाइनर पहुंच जाए तो अच्छा होगा. मैं भीगना नहीं चाहता. हेलो ऑसवाल्ड. हेलो वीनी. हाय मैडम बटरफ्लाई. मुझे एक मग गर्मा गर्म कोको चाहिए. 2 मार्शमेलोस के साथ, ना कम ना ज्यादा. ओह, हेनरी के लिए है ना? एक गरम कोको बस अभी लाई. 1, 2, ना कम ना ज्यादा. शुक्रिया मैडम बटरफ्लाई. बेचारे हेनरी को आर्कटिक स्निफल्स हुआ है. बेचारा हेनरियो. पता है, एक कटोरा सूप पीने से स्निफल्स जल्द ही दूर हो जाता है. मुझे नहीं मालूम था. 1 मिनट रुको. ये लो तुम, मछली का गरम सूप. हेनरी का मनपसंद है. बहुत बहुत शुक्रिया मैडम बटरफ्लाई. इसे पीकर हेनरी को अच्छा लगेगा. हाँ जरूर ऑसवाल्ड. गुड बाय दोस्तों. बाय मैडम बटरफ्लाई. आज का अखबार, एक कप कोको और मछली का सूप. बहुत सारी चीजें हैं. ओह, शुक्रिया विनी. अब हेनरी के पास चलते हैं, ठीक है? ये क्या? दूसरे रास्ते से घर जाते हैं. हमें बारिश में भीगना नहीं है विनी.
हाय जॉनी। अरे हेलो ऑसवर्ल्ड, हेलो विनी। तुम्हारे पास तो बहुत सामान है। ये हेनरी के लिए है, उसे आर्कटिक स्निफल्स हुआ है। क्या सचमुच? जानते हो ऑसवर्ल्ड, बदन गर्म रखने से स्निफल्स बहुत जल्दी ठीक हो जाता है। मुझे नहीं मालूम था। लो, ये टोपी और मफलर तुम हेनरी को दे देना। शुक्रिया जॉनी, शायद इससे हेनरी की तबीयत ठीक हो जाए। हाँ जरूर। गुड बाय। बाय जॉनी। ओके विनी, हेनरी के लिए आज का अखबार, एक कप कोको, मछली का सूप और गर्म मफलर ले चलें। उप्स, ओ ये क्या? फिर वही बारिश का बादल। हम शॉर्टकट से चलते हैं। फ्यू। क्या हाल है ऑसवर्ल्ड? कैसी हो विनी? हाय एग्बर्ट और लियो। भाई वाह, तुम्हारे पास तो ढेर सारा सामान है। हाँ हाँ, ढेर सारा। ये हेनरी के लिए है, उसकी तबीयत बहुत खराब है, उसे आर्कटिक स्निफल्स हुआ है। जानते हो, स्निफल्स का सबसे अच्छा इलाज है बहुत सारे साफ रुमालों से अपनी नाक की सफाई करना। मुझे नहीं पता था। ये साफ रुमालों से भरा डब्बा है, इसे हेनरी को दे देना। हाँ हाँ, कहना जल्दी ठीक हो जाएगा। शुक्रिया दोस्तों, इससे जरूर हेनरी की तबीयत ठीक हो जाएगी। जरूर। गुड लक। गुड बाय। बाय एग्बर्ट और लियो। ओके विनी, हेनरी के लिए आज का अखबार, एक कप कोको, मछली का सूप, ऊनी मफलर और साफ नरम रुमाल। ये क्या? चलो भागो विनी। जल्दी विनी, अंदर आओ। ऑसवर्ल्ड, विनी, आओ आओ। हाय एंडी, हम बारिश के बादल से बच रहे हैं। क्यों, कुछ चाहिए? हमारे पास जरूरत की सभी चीजें हैं। हेनरी को स्निफल्स हुआ है और ये सब उसके इलाज के लिए ही ले जा रहे हैं। रसीली कैंडी गोलियां हैं? कैंडी की गोलियों से स्निफल्स जल्दी भाग जाता है। मुझे नहीं मालूम था। अरे हाँ, तुम्हें चटपटी गोलियां चाहिए या खट्टी मीठी गोलियां या चॉकलेट गोलियां या फिर मीठी गोली? खट्टी मीठी गोली दे दो। खट्टी मीठी, बहुत बढ़िया। शुक्रिया एंडी, शायद इससे हेनरी को अच्छा लगेगा। क्यों नहीं, बाय बाय, फिर आना, पक्का आना। बाय एंडी। कोको 7 मार्शमेलो, सूप मछली का, ऊन का है मफलर और हैंकीज हैं 7। गोलियां दिखाएंगी कमाल, सब कुछ है साथ। चलो चलो चल दे, बादल ना भिगो दे। बारिश हो रही है विनी, भागो। आ जाओ। हेनरी, हम आ गए। ओह हेलो ऑसवर्ल्ड, क्या तुम अखबार ले आए? शुक्रिया विनी। क्या ये कोको मेरा है? शुक्रिया दोस्त। और 2 मार्शमेलोज। ना कम ना ज्यादा। हेनरी, तुम तो ठीक लग रहे हो दोस्त। जैसा तुमने कहा था ऑसवर्ल्ड, मुझे गहरी नींद की जरूरत थी। पर हम तुम्हारे लिए ये सूप और रुमाल और खट्टी मीठी गोली और मुझे लगता है तुम्हें बहुत बुरा आर्कटिक स्निफल्स हुआ है। चलो तुम्हें सुला दूं।
ये जरूर बारिश में भीगने से हुआ होगा। अच्छा, संभालो। मुझे सोने का बिल्कुल मन नहीं है। लेकिन तुम्हें सोना चाहिए। हाँ? अच्छा, और ये रहा सूप और कुछ रुमाल और खट्टी मीठी गोलियां। शुक्रिया हेनरी। अरे, मैं स्निफल्स का सही इलाज जानता हूँ। क्या? एक बड़ी प्लेट गर्मा गर्म समुद्री घास फूस। मैं अभी आया। Oswald. Goodbye, best friend. चलो देखें हेनरी और उसका भाई ल्यूई क्या कर रहे हैं। आ जाओ। हेलो हेनरी। हेलो ऑसवर्ल्ड। हेलो हेनरी। हेलो कजिन लुई। हेलो। और बर्फ चाहिए कजन हेनरी? मिल सके तो मजा आ जाए कजन लुई। वो बर्फीला देश। ये खूबसूरत तस्वीर देखो ऑसवर्ल्ड। बहुत सुंदर है। बहुत याद आता है मेरा बर्फीला देश। यहाँ बिग सिटी में तो मेरे लायक इतनी ठंड पड़ती ही नहीं। तुम मेरे साथ घर क्यों नहीं चलते कजन हेनरी? अच्छा आइडिया है कजन लुई। मैं तो चला अपने घर। घर? ओह शाबाश कजन हेनरी, मैं आज 2 बजे की बस की टिकट ले आता हूँ। आज ही? अरे अरे, बिल्कुल वक्त नहीं है, सामान बांधना है। लेकिन हेनरी। कमाल है ऑसवर्ल्ड, मुझे ये ख्याल बहुत साल पहले क्यों नहीं आया। लेकिन हेनरी। हाँ, न जाने कब मैं जाकर ताजा ठंडी बर्फ में अपने पैर डुबोऊंगा। लेकिन हेनरी। ओह, और ढेर सारी मछलियाँ खाऊंगा। लेकिन। और वहाँ लाखों पेंगुइन होंगी जहाँ तक नजर जाए। लेकिन हेनरी, यहाँ तुम्हारे सब दोस्तों का क्या? हाँ, तुम कभी भी आकर मुझसे मिल सकते हो। हाँ, फिर हम स्लेज की सवारी करेंगे, बर्फ में मछली पकड़ेंगे और स्नोबॉल। बिल्कुल जैसे माँ बनाती थी। वाह हेनरी, बहुत मजा आएगा। कभी कभार तुमसे मिलने जरूर आऊंगा। हाँ, जरूर आना। मैं अपना सामान बांधता हूँ, 2 बजे की बस पकड़नी है ना। अच्छा हेनरी, मैं वहाँ तुम्हें छोड़ने आऊंगा, ठीक है? हाँ हाँ, बाद में मिलेंगे। मैं जानता हूँ हेनरी को क्या गुड बाय गिफ्ट देना चाहिए। चलो विनी, हमें चलकर सबको बता देना चाहिए कि हेनरी जा रहा है। पकड़ लिया। डेज़ी। ओ डेज़ी। सब ठीक? हेनरी अपने घर वापस जा रहा है, अपने बर्फीले देश में 2 बजे की बस से। कितने दिन के लिए? हमेशा के लिए। ओह, मुझे उसकी बहुत याद आएगी। लेकिन तुम्हारा क्या होगा ऑसवर्ल्ड? वो तुम्हारा सबसे अच्छा दोस्त है। नहीं, वैसे मैं तो उससे मिलने जाता ही रहूंगा ना। लेकिन सुना है बर्फीला देश बहुत दूर है और वहाँ जाने में कई दिन लगते हैं। सचमुच? अरे, क्यों ना बस स्टॉप पर ही हम उसके लिए एक बड़ी फेयरवेल पार्टी रखें? अच्छा आइडिया है डेज़ी, मैं तुम्हें वहीं मिलूंगा। हेलो मैडम बटरफ्लाई।
हेलो कैटरीना। हाय दोस्तों। हेलो ऑसवर्ल्ड। कोई गड़बड़ है क्या? क्या हुआ, उदास हो? हाँ हाँ, और दुखी भी। हम हेनरी के लिए एक पार्टी रख रहे हैं, बस स्टॉप पर। 2 बजे है। ओह, ये तो बहुत अच्छी बात है ऑसवर्ल्ड। वो अपने घर बर्फीले देश जा रहा है। कितने दिनों के लिए? हमेशा के लिए। भाई, ये तो बहुत लंबा वक्त हुआ अपने बेस्ट फ्रेंड से दूर रहने के लिए। और मत भूलो कितना दूर भी है। अब मैं किसके लिए बनाऊंगी गरम कोको, साथ में 2 मार्शमेलो? ना कम ना ज्यादा। लेकिन मैं उसे फोन तो करते ही रहूंगा। क्या बर्फीले देश में टेलीफोन होंगे? हाँ हाँ। ओ नहीं। सचमुच? ओह। कैटरीना और मैं उसे बस स्टॉप छोड़ने आएंगे। और हम भी आएंगे। हेलो ऑसवर्ल्ड। हेलो विनी। हेलो जॉनी। अरे, ये उदास चेहरे क्यों? हेनरी वापस अपने घर बर्फीले देश जा रहा है। सच? कितने दिन के लिए? हमेशा के लिए। अरे अरे, मुझे तुम्हारे बेस्ट फ्रेंड को रोज आइसक्रीम देना बहुत याद आएगा। एक स्कूप सार्डिन सोरबे का। लेकिन मैं उसे हमेशा चिट्ठियां लिखता रहूंगा। इतनी दूर जाने में चिट्ठियों को बहुत वक्त लगता है। सच? ओह हाँ, हम हेनरी के लिए बस स्टॉप पर एक फेयरवेल पार्टी रख रहे हैं 2 बजे। मैं वहां जरूर आऊंगा। बाय। ओह, हेनरी इतनी दूर जा रहा है कि अब पक्की दोस्ती बनाए रखना और मुश्किल होगा। कोई चिट्ठी या फोन कॉल कम से कम इतना तो हो, या मिलने भी आ सकूं मैं, पर दूर हो गए बहुत तुम। मुझे करनी है कोशिश तो पूरी, चाहे कितनी भी हो दूरी। ये दूरी बड़ी लंबी है, ये दूरी। हाय दोस्तों। हेलो ऑसवर्ल्ड, कैसे हो? नहीं नहीं कैटरीना बेटे, ये गुब्बारे हेनरी के लिए हैं। वो आ गया। ये सब कुछ मेरे लिए? हाँ, तुम्हारे लिए हेनरी। बहुत याद आओगे तुम। हाँ, मुझे भी याद आओगी बहुत। चिट्ठी जरूर लिखना। नहीं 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 बेटे। कजन हेनरी, जल्दी बस में बैठो। हाँ हाँ कजन लुई, बस 1 मिनट, अपने दोस्तों से जरा कह दूं गुड बाय। इन्हें रख लो हेनरी, हो सकता है बर्फीले देश में तुम्हें फूल ना मिले। ओह थैंक यू डेजी, बहुत प्यारे फूल हैं। और मैं तुम्हारे लिए मफिन्स लाई हूँ हेनरी। मैकरेल, मेरी पसंद के। थैंक यू मैडम बटरफ्लाई। बाय। ये लो, ये हमारी तरफ से दोस्त। बरसों से हमारे परिवार के पास थे ये। थैंक यू दोस्तों। सफर के लिए थोड़ा नाश्ता हेनरी। सार्डिन सोबे। थैंक यू जॉनी। गुड लक हेनरी, और मेरे भाई फिल का हाल जरूर पूछ लेना। पूछ लूंगा। गुड बाय विनी, तुम्हारी बहुत याद आएगी। चलता हूँ प्यारे दोस्त। जल्दी चलो कजन हेनरी। बहुत याद आओगे तुम। मुझे भी।
जानते हो हेनरी, तुम मेरे सबसे... ओ कटरीना, जरा रुको। डरना नहीं, मैं पकड़ता हूँ। मुझे जरा उठाओ ऑसवर्ल्ड, मैं पकड़ती ये लो। पकड़े रहना सब लोग। ओ जल्दी कजन हेनरी, 2 बज गए। अब क्या होगा? बाल बाल बचे। अगला स्टॉप बर्फीला देश। अब चलो कजन हेनरी, बस जा रही है। हेनरी, मेरी मदद करो। कजन हेनरी जल्दी आओ। मैं आ रहा हूँ ऑसवर्ल्ड। पकड़ लिया। थैंक यू हेनरी। ओहो हेनरी, तुम्हारे घर जाने की बस छूट गई। यही मेरा घर है ऑसवर्ल्ड। नाश्ते का वक्त, कोई लेगा कुछ? चलो सब चलो। सार्डीन सॉर्बेट चाहिए? जरूर दो ना। मैकरेल मफिन? अरे वाह, थैंक यू। अरे ऑसवर्ल्ड, वो क्या है? ओह, ये तुम्हारे लिए गुड बाय गिफ्ट था। अच्छा हुआ तुम नहीं गए बेस्ट फ्रेंड। थैंक यू बेस्ट फ्रेंड। लो ना, मैंने बनाया है। दो ना, जरूर दो ना।